आज हम बनाने जा रहे हैं यामाहा का एम्पलीफायर, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं RX-V581। इस पीस में प्रॉब्लम ये है कि ये पीस प्रोटेक्शन में जा रही है। जैसा कि मैं आपको दिखाता हूँ, जब भी हम इसको ऑन करते हैं ऑफ हो जाती है, ये प्रोटेक्शन में जा रही है। चलिए देखते हैं क्या दिक्कत है इसमें। PS प्रोटेक्शन 114, हम PS प्रोटेक्शन 114 इसको हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये PS प्रोटेक्शन 114 क्या है। TMP2 प्रोटेक्शन, इसको मैंने एक बार किया तो PS प्रोटेक्शन आया, दूसरी बार किया तो PS TMP2। ये क्या है इसको हम थोड़ा समझेंगे। ये वापस से इसको ऑफ करेंगे, ऑन करेंगे, ये बार बार चेंज क्यों हो रहा है उसको हम थोड़ा सा समझेंगे। PS और दूसरी बार आया ये TMP2। ठीक है, इस पे हम थोड़ा सा स्टडी करते हैं। PS प्रोटेक्शन के लिए किन किन सप्लाइयों पर ध्यान देना चाहिए उसकी डिटेल्स है, आप देख सकते हो। जब भी हमने किया था तो पहले PS प्रोटेक्शन आया था, उसके बाद आया था TMP के लिए भी डिटेल्स है। अभी हम इन सभी को चेक करेंगे। ये जो IC आप देख रहे हो बहुत ही छोटा है दिखने में। IC67 यहाँ पर है वो IC। ये .3.3S, ये सप्लाई में मिस्टेक है। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। इसके ऊपर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है पहले से ही। IC के पिन पे ऊपर से जो है 1 2 है, 1 2 3 4। तो सबसे पहले हम 3 और 4 के ऊपर जाएंगे। ये जो है अपना 3, ये 3 पे 3.3 वोल्ट है। 3.3 वोल्ट है, वो जो है बाइसिंग है जो सिस्टम IC से उसको ऑन करने के लिए आती है। और ऊपर से आता है ये 4 पे इसका इनपुट सप्लाई है 5.5 और 2 नंबर ग्राउंड है। और ये जो है लाइन अपना एक नंबर पे सप्लाई आनी चाहिए 3.3, वहाँ पर 1.4 वोल्ट आ रहा है।
इसका मतलब हुआ कि ये आईसी जो है हमारी ख़राब है, जिसकी वजह से ये आप देख सकते हो, एक ये आउट है, वी आउट लिखा हुआ है यहाँ पर, वी आउट। 2 नंबर ग्राउंड है, 3 नंबर बाइसिंग है आती है पीछे से, और ये जो है इसका 4 नंबर ये इनपुट है। ये आईसी ख़राब है, इसको हम चेंज करेंगे अभी। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने जो है ये यूनिवर्सल रेगुलेटर पीसीबी बिठाया है, इजीली मार्केट में मिल जाता है। और ये जो आईसी ख़राब है इसको हमने निकाला नहीं निकाला है क्योंकि ये शॉर्ट नहीं है, इंटरनली वीक है, ओपन है एक तरह से आप कह सकते हैं। तो उसको मैंने वैसे ही छोड़ दिया है और उसकी जगह पे हमने यूनिवर्सल रेगुलेटर पीसीबी का इस्तेमाल किया है। अब जो है हम इसको ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद ऑन हो चुका है ये। इसके अंदर हम थोड़ा म्यूजिक का आनंद लेंगे, मधुर संगीत सुनेंगे एफएम रेडियो पर, या अदर्स इनपुट्स भी चेक करेंगे, सभी स्पीकर्स वगैरह चेक करेंगे। चलिए देखते हैं। अच्छा, दूसरा जो इसमें प्रोटेक्शन, पीएस प्रोटेक्शन और ये जो था पीएस प्रोटेक्शन, इसमें बहुत सारे इन्होंने ऑप्शन दिए हुए हैं कि किन कारणों से प्रोटेक्शन में जाता है पीएस प्रोटेक्शन। तो ये यूजुअली लास्ट वाला जो है S3.3, इसमें मिस्टेक थी। और इसी से संबंधित जो है अपना जो टीएमपी आ रहा था 3.3 वोल्ट, तो ये दोनों जो है फॉल्ट इसी आईसी से संबंधित था, जिसकी वजह से कभी पीएस प्रोटेक्शन तो कभी टीएमपी प्रोटेक्शन लिख कर आ रहा था। फ़िलहाल सक्सेसफुली हो चुका है। इसमें हम थोड़ा सा म्यूजिक सुनेंगे। लेकिन यार देखने के बाद मतलब ध्यान हो गया। इसमें आवाज़ तो है लेकिन सभी चैनलों में क्रैकलिंग साउंड आ रही है, उस पर हम ध्यान देंगे क्रैकलिंग साउंड क्यों आ रही है। बात ये है, मतलब ये है कि चलिए चेक करते हैं। मैंने जो है इसको पूरी तरीके से उलट पुलट कर रखा है, देखते हैं क्या निकल कर आता है। क्रैकलिंग साउंड के लिए क्या दिक्कत है इसमें। मैंने जो है इसको पूरी तरीके से पैक कर दिया है, कारण फॉल्ट नीचे से ढूंढते ढूंढते वापस मैं आ गया ऊपर और फॉल्ट मिला मुझे। क्या मिला मैं आपको बताता हूँ। ये आप देख रहे हैं रेड कलर की 2 वायर है, बीच में से किसी ने सोल्डर मारा था, नहीं मारा था, या प्रॉपर हुआ नहीं था। ये मैंने थोड़ा सा हाथ लगाया इसको तो ये खींचने में आ गया और ये इसकी दिक्कत है। मुझे ऐसा लगता है किसी ने जानबूझकर ऐसा किया है शायद, क्योंकि ये वायर को काटने की वैसे ज़रूरत पड़ती नहीं है, क्यों काटा होगा पता नहीं। चलिए ठीक है, उसको हम ज्वाइंट करते हैं। ज्वाइंट करने के बाद फिर चेक करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने रेड वाली वायर को सोल्डर कर दिया है। अभी इसको हम ऑन करेंगे।
तो इस गाने के बारे में आपने बताया कि मूविंग ऑन पे गाना है कि भाई तू खुश रहे, मैं मूव ऑन कर रहा हूँ। तो पहले तो एक बार भाई ये गाना सुना दो, फिर उसके बाद में उसके बारे में बात करेंगे। बस चले ऑल चैनल वर्किंग गुड हो गया है और जो साउंड की जो दिक्कत थी वो भी सही हो गई है। हम कुछ महत्वपूर्ण सप्लाई की बात करेंगे। वन 1.2 वोल्ट, 3.3 वोल्ट, और ये तो पता ही है 5 वोल्ट का है ये। वन 1.12, ये 3-4 महत्वपूर्ण सप्लाई जिसका हमें ध्यान रखना चाहिए। चलिए इसको अभी हम फिट करते हैं।